नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों बहनों। जैसे कि हम सभी सदाशिव, भगवान शिव, परमेश्वर शिव, वैद्यनाथ शिव के बारे में जानते हैं। हम लोग समाज में इतना ही जान चुके हैं कि भोले बाबा बहुत ही आशुतोष हैं और थोड़ी चीज़ों से संतुष्ट हो जाते हैं। वो कपड़े भी नहीं पहनते हैं, वो तो स्मशान में बैठे रहते और गांजा पीते रहते हैं। किंतु बात ऐसी नहीं है। वो तारक ब्रह्म सदा शिव थे, वो पौराणिक शिव नहीं थे। जो ऐतिहासिक शिव जिनको आदि पिता आदि देव कहते हैं, उनकी शिक्षा अमूल्य है और अतुलनीय है। आइए आज हम उनके ही शिक्षा के बारे में कहते हैं। सदाशिव कहते हैं, शिव जब जीवों के सर्जन, अग्रसारण तथा विसर्जन के ममतामय अभिभावक और पथ प्रदर्शक थे। उनके विचार में, उनकी मधुर दृष्टि में कोई छोटा नहीं है, तुच्छ नहीं है। सभी विशेष विशेष पात्र मूल्य वहन करते हैं। त्रिदंडीय सापेक्षिकता के सभी हार मांस है। त्रिदंड का मतलब होता है देश, काल, पात्र के ही ये सापेक्ष है और ये हार मांस का ही है। विराट मानस के अभिसर्जन की धारा में जो आते हैं, अर्थात परमात्मा के जो मनन में जो आता है, वे छंदोबद्ध होकर अपने रास्ते पर अग्रसर होते हैं। आदि बिंदु से निकलकर वे असीमत्व में लीन होकर अपने को स्थायी रूप से मूल्यवान बनाता है। जीवों का यह जो आवागमन है, आना जाना है, परम अथवा चरम नहीं है। ये परम पुरुष की लीला है। इस लीला में ही इसका अपरिमेय मूल्य निहित है। सब कुछ ज्ञान परिमाप की परिधि के बाहर से आकर ज्ञान परिमाप के बाहर चला जाता है और जो क्षणिक ज्ञान परिमेय है उसी को वर्तमान कहकर पुकारा जाता है। अतीत को तो हम छू भी नहीं सकते। वर्तमान की काल दंड का परिमेय है। वर्तमान ही काल दंड का परिमेय है। चलायमानता का अर्थ भी है एक खंड काल से दूसरे खंड काल की ओर चलना। उस विचार को ध्यान में रखने से अतीत स्वीकृत रूप से सापेक्ष सत्य है, मतलब रिलेटिव ट्रूथ है। जिसको हम अतीत कहते हैं, पास्ट कहते हैं, वो रिलेटिव है, माने टेम्पोरल है। उसी विचार से भविष्य भी स्वीकृत रूप से सत्य है। अब भविष्य भी सत्य है, वो भी सापेक्ष है। किंतु वर्तमान क्या है? वर्तमान के किसी क्षण का भग्नांशगत मूल्य या स्थायित्व तो नहीं है। अतीत के जितने अंश को भविष्य के जितने अंश के साथ मनुष्य अपनी बुद्धि के द्वारा संयुक्त करने में समर्थ हो पाता है, उतने को ही हम वर्तमान के नाम से जानते हैं। अर्थात वर्तमान जो है अतीत और भविष्य के जोड़ने की एक कला है। इस खंड काल के संबंध में सम्यक धारणा न रहने के कारण कोई दार्शनिक वर्तमान की उपेक्षा करके भविष्य की इंद्रधनुष की अंकन करते हैं। मनुष्य के वर्तमान को भुलाकर उस इंद्रधनुषी मरीचिका की ओर दौड़ पड़ते हैं। वे नहीं देखते हैं कि उस राम धनुष या इंद्रधनुष का अस्तित्विक मूल्य कितना है। इतिहासवेत्ता
जितना इतिहास के मानविक मूल्य के विषय में सोचते हैं उतना वर्तमान के प्रायोगिक मूल्य की ओर ध्यान नहीं देते। इसके कारण अतीत के साथ उनका वर्तमान भी छिन्न विछिन्न हो जाता है। वे अतीत का मूल्य बताना चाहते हैं, परंतु वर्तमान के मूल्यबोध को नष्ट कर बैठते हैं। वर्तमान से इतिहास के विच्छिन्न हो जाने की वजह से मनुष्य सही मूल्यांकन नहीं कर पाता। इसके कारण मनुष्य का जीवन एकांगी बन जाता है। कुछ लोग इस चंचल वर्तमान को चरम तथा परम मान लेते हैं और प्रज्ञावर्जित जड़ को ही मूल, उच्च या सबसे अधिक मूल्यवान तत्व मान बैठते हैं तथा मनुष्य की प्रज्ञा के पथ को अवरुद्ध कर देते हैं। जड़वादी मनुष्य स्वाभाविक मानवीय मूल्य को खो देते हैं। वे सोचते हैं कि भोग ही चरम तथा परम अर्थ से युक्त है। शिव ने अपनी उक्ति, अपने कार्य, अपने भाव व्यंजना में और अपनी सर्वात्मक अविस्फूर्ति में इन तीनों प्रकार की त्रुटियों में से किसी को भी प्रश्रय नहीं दिया है। उन्होंने कहा था, तुम वर्तमान के आधार पर खड़े हो, अतीत को तुम अपने वर्तमान की समृद्धि में लगाओ, भविष्य की कल्पना इस तरह से करो जिसे मानविक ऐश्वर्य ठोस रूप से ग्रहण कर सके। शिव ने स्पष्ट भाषा में कहते हैं, वर्तमानेषु वर्तेत, अर्थात वर्तमान को इस तरह से बनाओ जिससे अतीत और भविष्य दोनों सुरक्षित हो, कलंकित न हो। धन्यवाद, नमस्कार।